ये मेरी बेटी है। नहीं, मेरी बेटी है। क्या हुआ? तुम दोनों लड़ क्यों रही हो? ये मेरी बेटी को अपनी बेटी बता रही है। नहीं, मेरी ही बेटी है। मैं बताती हूँ तुम दोनों में से किसकी बेटी है। जो भी इसे ज्यादा जोर से खींचेगा ये उसी की बेटी है। मैं ही ज्यादा जोर से खींचूंगी। मम्मा दर्द हो रहा है। अनाया को कितना दर्द हो रहा है, मैं छोड़ ही देती हूँ। खींच ली ना मैंने, मेरी ही बेटी है। छोटी इस लड़की को, ये इसकी बेटी है। एक माँ अपने बच्चे को कभी तकलीफ में नहीं